सोचा ही नहीं था जिंदगी में ऐसे फसाने भी होंगे। रोना भी ज़रूरी होगा और आंसू छुपाने भी होंगे। कई बार ये सोच के दिल मेरा रो देता है कि मुझे ऐसा क्या पाना था जो मैंने खुद को ही खो दिया। इस तरह से लोग रूठ गए मुझसे, जैसे मुझसा बुरा इस दुनिया में कोई और नहीं। भूल गया वो शख्स मुझे कुछ इस तरह से, जैसे भूल जाता है कोई किसी को मरने के बाद।